और रुक नहीं रही है। ये लास्ट टाइम भी ऐसी हुआ था मेरे साथ। ना आपका यार फैमिली, मैंने इन दोनों से सबसे ज्यादा मैनेजर आई थी और मेरे को अभी तक कोई छिक नहीं आई। इससे पता लगता है किसके नाक ज्यादा क्लीन है, किसका नाक सबसे ज्यादा ब्लॉक है। मैं जीत गया।